হেলাবাদ গড় এবং দিল্লি দিল্লি রো রো জুড়ি হেরিছন্তি হেরিছন্তি তেমন সমস্ত সমস্তঙ্কো মু প্রণাম প্রণাম জনাই আরম্ভ করছি আজির আজির ২৭তম ব্যাখ্যান ব্যাখ্যান তেণু তেণু আজি আজি আম পাই পাই এক শুভকর শুভকর দিবস দিবস সমস্ত সমস্ত অভিনন্দন অভিনন্দন জনাই আজি আমি আরম্ভ আরম্ভ করিবা এই কার্যক্রম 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 প্রারম্ভরে মুহূর্তে করিবে করিবে লিপসা রানী রানী লিপসা মহারাণা মহারাণা কণ্ঠ শিল্পে সারা ওড়িশার ওড়িশার সুনাম করেছিলেন কণ্ঠ শিল্পে শিল্পে অহিংসা মন্ত্র জাগ্রত ভারত বাপু হি তুমি মহান অহিংসা মন্ত্র জাগ্রত ভারত বাপু হি তুমি মহান তুম পথরে চলিব আমি সবরমতির ভগবান সবরমতির ভগবান অহিংসা মন্ত্র জাগ্রত ভারত বাপু হি তুমি মহান তুম পথরে চলিব আমি সবরমতির ভগবান বাপু হি সবরমতির ভগবান Bye.
ମତିର ଭଗବାନ ସବରମତିର ଭଗବାନ ଅହିଂସା ମଞ୍ଚ ଜାଗ୍ରତ ଭାରତ ବାପୁ ହି ତୁମେ ମହାନ ତୁମ ପଥରେ ଚାଲିବୁ ଆମେ ସବରମତିର ଭଗବାନ ସବରମତିର ଭଗବାନ ସବରମତିର ଭଗବାନ ଧନ୍ୟବାଦ। अशेष अशेष धन्यवाद लिप्सा महाराणा। सतरे बापू जी जी आम भारत भारत भगवान तांको पई पई आमे स्वाधीनता लाभ लाभ करिछे तेनो तेनो तांको उपरे उपरे जेते जेते विचार विचार विमर्श जेते जेते आलोचना हेते के आमे करिबाउ जीबाउ छी ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଆମେ ଆଜି ରଖିଛୁ ବିଷୟ ବିଷୟ ଅନନ୍ୟ ଅନନ୍ୟ ଗାନ୍ଧୀ ବିଚାର ତେଣୁ ତେଣୁ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ଡୁଙ୍ଗରିପାଲି ଅଧ୍ୟାପକ ଅଧ୍ୟାପକ ସେ ଆଜିର ଆଜିର ବିଷୟବସ୍ତୁ ଏବଂ ଆଜି ବିଷୟ ବିଷୟବସ୍ତୁ ଆମର ଆମର ମହାସଂଘ ସଂପର୍କରେ ସେ ସମ୍ୟକ ସମ୍ୟକ ଧାରଣା ଦେବେ। ହଁ ଧନ୍ୟବାଦ ସାର। ପରମ ଶ୍ରଦ୍ଧେୟ ସମ୍ମାନନୀୟ ପୂଜ୍ୟ କୁଳପତି ପ୍ରଫେସର ଶତପଥୀ ସାର୍, ପରମ ସମ୍ମାନନୀୟ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରାର ଶ୍ରୀ ଭୋଇ ସାର୍, ଏବଂ ଆଜିର ମୁଖ୍ୟ ବକ୍ତା ମୋର ପରମ ଶ୍ରଦ୍ଧେୟ ମୋର ଭାଇ ସୁଜିତ ପୁଷେଟ ମହୋଦୟ, ଏବଂ ଏଥିରେ ସଙ୍ଗୀତ ପରିବେଷଣ କରିଥିବା ଲିପ୍ସା ମହାରଣା ମହୋଦୟା ତଥା ଶ୍ରଦ୍ଧେୟା ସରିତା ବାଗ ମହୋଦୟା ଏବଂ ଶ୍ରଦ୍ଧେୟ ସଞ୍ଜୀବ ବାବୁ, ଏବଂ ଏହି କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଆବାହକ କ୍ୟାପଟେନ୍ ଜୟଦେବ ସାହୁ ମହୋଦୟ। କଳାହାଣ୍ଡି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟକୁ ମୁଁ କୋଟି ପ୍ରଣାମ ଜଣାଉଛି, କାରଣ ଆପଣମାନେ ମୋତେ ଏଭଳି ଏକ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ସାମିଲ କରିଥିବା ପାଇଁ ସୁଯୋଗ ଦେଇଥିବାରୁ ମୁଁ କୃତଜ୍ଞତା ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି। ମୁଁ ଯେତେବେଳେ କଳାହାଣ୍ଡି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟର ପୂଜ୍ୟ କୁଳପତି ମହୋଦୟ ମୋତେ ଫୋନ୍ କରି କହିଲେ ଯେ ଦ୍ୱିପଥ ସେ କହିଲେ କେବଳ ସେ କହିଲେ କିଶୋର ବାବୁ, ଆସନ୍ତା 12 ତାରିଖ ଦିନ କଳାହାଣ୍ଡି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ତରଫରୁ ଗୋଟେ ୱେବିନାର ହେବ, ସେଠି ସୁଜିତ ବାବୁ ମୁଖ୍ୟ ଅତିଥି ହେବେ, ଆଉ ଆପଣ ସେଠି ସୁଜିତ ବାବୁଙ୍କୁ ଏବଂ ସେଇ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ସମ୍ପର୍କରେ କିଛି କହିବେ। ମାନେ ଏଇ ଯେଉଁ ସ୍ନେହଭରା କଥା ପଦେ କହିଲେ, ସେ ଆଦେଶ ଦେବା ଭଳିଆ କଥା କହିଲେ, ଆକଟ କରି କହିଲେ, ଆପଣମାନେ ବିଶ୍ୱାସ କରିବେନି, ମୁଁ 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 କିଣି ହେଇଗଲି। ପ୍ରକୃତିରେ ମୋ ହୃଦୟ ସେ କିଣି ନେଇଗଲେ ସାର୍। ମୁଁ ଲାଗିଲା ମୋତେ ଯେ କେତେ ସ୍ନେହରେ କହିଲେ, କେତେ ଅଧିକାର ଅଧିକାର ସହିତ ସେ ମୋତେ କହିଲେ, ମୋତେ ଆଦେଶ ଦେଲା ଭଳିଆ କହିଲେ। ମୁଁ ଭାବେ ଯେ ଏଭଳି ଆଦେଶ ଦେବା ଲୋକ ସବୁଦିନ ଥାଆନ୍ତି କି, ଆକଟ କରିବା ଲୋକ ସବୁଦିନ ଏମିତି ଥାଆନ୍ତି କି। ମୁଁ କିଣି ହେଇଗଲି ସାର୍। ମୁଁ ସେଥିପାଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଜ୍ଞାପନ କରୁଛି। ଆଉ କଳାହାଣ୍ଡି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରଗତି ପଥରେ ଏବଂ ସଫଳତାର ସୋପାନ ସେ ମାଡ଼ି ମାଡ଼ି ଚାଲିଛି। ଆପଣମାନେ ଏଇ ଭିତରେ 26ଟି ଏଭଳି ଆଲୋଚନା ଚକ୍ର ଅନୁଷ୍ଠିତ କରିସାରିଛନ୍ତି, ଏଇଟା 27 ନମ୍ବର। ଏବଂ ଆପଣଙ୍କର ଏଇ ଯେଉଁ ଏହାର ଯେଉଁ ଶୀର୍ଷକ ରଖିଛନ୍ତି ଯେ ଉତ୍ତିଷ୍ଠତ ଏବଂ ଡିଭୋସନାଲ, ଯେଉଁଟା ଆପଣଙ୍କର ମୋଟିଭେସନାଲ ସ୍ପିଚ୍ ହିସାବରେ ଯେଉଁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ରଖିଛନ୍ତି, ସେଇଟା ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସ୍ୱାଗତଯୋଗ୍ୟ। ଏବଂ ମୁଁ ଜାଣିବାରେ ଏଭଳି ପ୍ରୟାସ ବୋଧେ ବହୁତ କମ୍ ଜାଗାରେ ହେଉଥିବ। ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ସମ୍ପର୍କରେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରିବା ପାଇଁ ବାହାରିଛୁ, ସୁଜିତ ଭାଇ କହନ୍ତି ଗୋଟେ କଥା, ମୁଁ ତାଙ୍କ ଆମ କଲେଜରେ ଗୋଟେ ସେ ଗୋଟେ ଗତବର୍ଷ ସ୍ମାରକୀ ବକ୍ତୃତା ଦେଇଥିଲେ, ଗାନ୍ଧୀ ସ୍ମାରକୀ ବକ୍ତୃତା।
ଏବଂ ସେଠି ସେ ଗୋଟେ କଥା କହିଥିଲେ ଯେ ଗାନ୍ଧି କଥା ଅନନ୍ତ ବୋଲି। ମୁଁ ସେ କଥାଟାକୁ ମୋ ମନେ ଅଛି, ସତରେ ଗାନ୍ଧି କଥା ଅନନ୍ତ। ଅସରନ୍ତି ତାଙ୍କ ବିଷୟରେ କେତେ ଆଲୋଚନା କରିବେ ଆପଣ, ଯେଉଁଆଡ଼କୁ ଯିବେ ଯେଉଁ ସୂତାକ୍ଷ ଧରିବେ ଲମ୍ବି ଲମ୍ବି ଯିବ, ଲମ୍ବି ଲମ୍ବି ଯିବ, ତାର ଯେମିତି କିଛି ସମାପ୍ତି ନାହିଁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ମାନେ ଆଜିର ସମୟରେ ଗାନ୍ଧି କେତେ ପ୍ରାସଙ୍ଗିକ ଏଇଟା ବି ଗୋଟେ ପ୍ରସଙ୍ଗ ନୁହେଁ, କାରଣ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର କୌଣସି ବିକଳ୍ପ ନାହିଁ। ମାନେ ଏଇଟା ଆପଣ ସେଇ ଗ୍ଲାସ୍କୋ ମିଟିଂରେ ବି, ଗତ ଥର ଯେଉଁ ଗ୍ଲାସ୍କୋ ମିଟିଂ ହେଲା ସେ ମିଟିଂରେ ମଧ୍ୟ ବାରମ୍ବାର ସେ କଥା ପ୍ରକାରାନ୍ତରେ କୁହାଯାଇଛି ଯେ ବିଶ୍ୱ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ସ୍ଥିତିର ସମ୍ମୁଖୀନ ହେଉଛି, ଦେଶ ଯେଉଁ ସ୍ଥିତିର ସମ୍ମୁଖୀନ ହେଉଛି, ଆମ ସମାଜରେ ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଯେଉଁ ଆହ୍ୱାନ ଯେଉଁ ସମସ୍ୟା ଗୁଡ଼ାକ ରହିଛି, ମୋତେ କାହିଁ ଲାଗେ ଯେ ସେ ସମସ୍ତ ସମାଧାନ ଭିତରେ ସେଇ ସବୁ ସମାଧାନର ଚାବିକାଠି ଗାନ୍ଧିଜୀଙ୍କ ପାଖରେ ଅଛି ବୋଲିକିରି ମୋତେ କାହିଁ ଲାଗେ। କାରଣ ମାନେ ଆମର ନିଜ ଅନୁଭବରେ ନିଜ ଅନୁଭୂତିରେ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ସେ କଥା ମୁଁ ଜାଣିବାକୁ ଦେଖିବାକୁ ପାଏ ଯେ ମାନେ ଗୋଟେ ବଡ଼ ବଡ଼ ସମସ୍ୟାକୁ ଗାନ୍ଧୀ କେତେ ସହଜରେ ସମାଧାନ କରିଦିଅନ୍ତି, ଏବଂ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ଯେଉଁ ସମସ୍ୟାର ଯେଉଁ ମାନେ ସମାଧାନର ଯେଉଁ ଚାବିକାଠି ସେଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ହୃଦୟ ଜିଣିବାର ଅହିଂସା, ସତ୍ୟ ଏବଂ ମାନେ ସମସ୍ତଙ୍କ ସହିତ ମିଶିକି ରହିବା, ସମସ୍ତଙ୍କ ସହିତ ଚାଲିବା, ବା ଆପଣଙ୍କ କହନ୍ତି ସହଯୋଗର ରାସ୍ତାରେ ଯିବା, ଏହାର କୌଣସି ବିକଳ୍ପ ନାହିଁ। ମୁଁ ମଝିରେ ଗୋଟିଏ ଛୋଟିଆ ପୁସ୍ତକ ପଢ଼ୁଥିଲି, ପୁସ୍ତକର ମାନେ ଗୋଟେ ଅନୁବାଦିକା ଅଛନ୍ତି ଥିଲେ, ଏବେ ତାଙ୍କର ଦେହାନ୍ତ ହୋଇଯାଇଛି, ଅରୁନ୍ଧତୀ ପାତ୍ର, ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ପୁସ୍ତକ ପଢ଼ୁଥିଲି ମୁଁ। ସେଠି ପୁସ୍ତକର ନାଁ ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଗାନ୍ଧୀବାଦ ଓ ସମାଜବାଦ ବୋଲି। ସେଠି ଲୋହିଆ ଏବଂ ଆମ୍ବେଦକର, ଲୋହିଆ ଏବଂ ଗାନ୍ଧୀଜୀଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ବାର୍ତ୍ତାଳାପ ଅଛି, ଏବଂ ସେ ବାର୍ତ୍ତାଳାପରେ ଲୋହିଆ କେତେବେଳେ ଯେଉଁ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚାରିଛନ୍ତି ଗାନ୍ଧୀଜୀଙ୍କୁ, ଏବଂ ଗାନ୍ଧୀଜୀ ଯେଉଁଭଳି ଉତ୍ତର ତାକୁ ଦେଇଛନ୍ତି ଏବଂ ତାକୁ ଯେମିତି ବୁଝେଇଛନ୍ତି କଥାଟାକୁ, ମୋତେ ମୁଁ ବିମୋହିତ ହେଇଯାଏ ବେଳେବେଳେ ସେ ଲେଖା ପଢ଼ିକି। ଛୋଟିଆ ପୁସ୍ତକଟେ କିନ୍ତୁ ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ପୁସ୍ତକ ସେଇଟା। ସେଠି ଭିଡ଼ ସମ୍ପର୍କରେ କହିଛନ୍ତି, ଆପଣମାନେ ଦେଖନ୍ତୁ କେତେ ବର୍ଷ ଭିତରେ ଯେଉଁ ଭିଡ଼ତନ୍ତ୍ରର କଥା ଚାଲିଛି ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଶରେ, ଏଇ କିଛି ବର୍ଷ ଭିତରେ ଯେଉଁ ଭିଡ଼ ବା ମବ୍ ଲିଞ୍ଚିଂର କଥା ହେଉଛି, ସେଠି ଗାନ୍ଧୀ କହୁଛନ୍ତି ଲୋହିଆଙ୍କୁ ବୁଝାଉଛନ୍ତି ଯେ ଯଦି ଭିଡ଼ ଯଦି ପୂର୍ବ ପ୍ରାୟୋଜିତ ହୋଇନଥାଏ, ଯଦି ଭିଡ଼ ଯଦି ପୂର୍ବ ପ୍ରାୟୋଜିତ ହୋଇନଥାଏ, ତାହେଲେ ସେଇ ଭିଡ଼ ଭିତରେ ପଶିକି ତୁମେ କାମ କରିପାରିବ, ସେଇ ଭିଡ଼ ଭିତରେ ଭିଡ଼ ଭିତରକୁ ଯାଇ ତୁମେ କାର୍ଯ୍ୟ କରିପାରିବ ଯଦି ସେଇଟା ପୂର୍ବ ପ୍ରାୟୋଜିତ ହୋଇନଥାଏ। ଏବଂ ଗାନ୍ଧୀ ସେ କଥାଟାକୁ ସୂଚାଇ ଦେଉଛନ୍ତି ଯେ କେଉଁ ଭିଡ଼ ପୂର୍ବ ପ୍ରାୟୋଜିତ ହୋଇଥାଇପାରେ ଏବଂ କେଉଁ ଭିଡ଼ ପୂର୍ବ ପ୍ରାୟୋଜିତ ହୋଇନପାରେ। ଏଠି କହିବାର କଥାଟା ହେଲା ଯେ ଏଇ ଯେଉଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଶ ଯେଉଁ ସ୍ଥିତିର ସମ୍ମୁଖୀନ ହେଉଛି, ଏବେ ଆମକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଖୋଜିବାକୁ ପଡ଼ୁଛି ସେଭଳିଆ ନେତା କାହାନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ଭିଡ଼ ଭିତରେ ଯାଇ କାମ କରିବେ, ଭିଡ଼ ଭିତରେ ଯାଇ କାମ କରିବାର ଯେଉଁ ସାହସ, ଯେଉଁ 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 ନେତୃତ୍ୱ ଗୋଟେ ସମୟରେ ଭାରତ ବର୍ଷରେ ଥିଲା। ସେ ବହିରେ ଲେଖା ହେଇଛି ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ଗାନ୍ଧୀ ଲୋହିଆଙ୍କୁ ଡାକୁଛନ୍ତି ଯେ ତୁମେ କଲିକତାରେ ଆସ, ତୁମେ କଲିକତାରେ ରୁହ। ଲୋହିଆ ପଚାରୁଛନ୍ତି ଯେ ମୁଁ କ'ଣ କରିବି ସେଠି ଯାଇକି, ଗାନ୍ଧୀ କହୁଛନ୍ତି ନାଇଁ ମୁଁ କିଛି କହିବାର ନାହିଁ, କିନ୍ତୁ ତୁମେ ଆସ କଲିକତାରେ ରୁହ, ଏଠି ମୁଁ ସେଇଟା ଚାହେଁ ତୁମେ କଲିକତାରେ ରୁହ। ତ ଏଇ ଯେଉଁ ମାନେ କହିବାର ଅର୍ଥଟା ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ସମସ୍ୟା ସେ ଜାଗାରେ ନେତୃତ୍ୱ ଠିଆ ହେବା ଦରକାର, ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ସମସ୍ୟା ସେ ଜାଗାରେ ନେତୃତ୍ୱ ଠିଆ ହେବା ଦରକାର, ଏବଂ ଯେଉଁ ସମସ୍ୟା ସାଧାରଣ ଲୋକମାନଙ୍କର ମାନେ ନିୟନ୍ତ୍ରଣର ବାହାରେ ସେଇ ସମସ୍ୟାରେ ନେତୃତ୍ୱ ଠିଆ ହେବା ଦରକାର। ଏ କଥାଟା ଗାନ୍ଧୀ ମାନେ ଅନୁଭବ କରୁଥିଲେ ଏବଂ ତାକୁ କାର୍ଯ୍ୟରେ ପରିଣତ ବି କରୁଥିଲେ, ତାର ବହୁତ ଉଦାହରଣ ଆମେ ଦେଖିବାକୁ ପାଉ। ତେଣୁ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ସମ୍ପର୍କରେ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଚର୍ଚ୍ଚା କରୁ, ମାନେ ଅନେକ ପ୍ରସଙ୍ଗ ଆସେ, ଅନେକ ମାନେ ସ୍ଥିତି ଆସେ, ସେଇଟା ପୁଞ୍ଜିବାଦର ସ୍ଥିତି ହେଇପାରେ, ପରିବେଶ ଆନ୍ଦୋଳନର ସ୍ଥିତି ହେଇପାରେ, କମ୍ୟୁନାଲିଜିମର ସ୍ଥିତି ହେଇପାରେ, ସାମ୍ପ୍ରଦାୟିକ ଭେଦଭାବର କଥା ହେଇପାରେ, ଭିଡ଼ତନ୍ତ୍ରର କଥା ହେଇପାରେ। ମୋତେ କାହିଁ ଲାଗେ ମାନେ ମୁଁ ମାନେ ଛୋଟ ବୁଦ୍ଧିରେ ମୁଁ ଏ କଥା କହୁଛି, ମୋତେ କାହିଁ ଲାଗେ ଯଦି ଆମେ ସେଇ ତାର ସମାଧାନ ଯଦି ଖୋଜିବାକୁ ପାଇବା, ତାହେଲେ ମୋତେ ଲାଗେ କାହିଁକି ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ପାଖରେ ସେ ସମାଧାନ ଥାଏ ବୋଲି, ସମାଧାନର ସୂତ୍ର ଥାଏ ବୋଲି। ଏବଂ ମାନେ ଆଜି ତାରିଖରେ ଆମେ ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ଗାନ୍ଧୀବାଦର ପ୍ରାକ୍ଟିସନର୍ସ ବୋଲିକୁ ଆମେ ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ କହୁ, ସେ ହେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଦଲାଇ ଲାମା ହେଲେ,
परिवेश आंदोलन सहित जड़ित होता लोक मैंने जो मान आम गोटे समय बामवादी बा लेफ्टिस्ट बोली कहते वर्तमान से सब परिवेश आंदोलन सहित अच्छा आपणकर मद विरोधी आंदोलन कर लोक मैंने भी से गांधीवाद रहा कहते गांधी बैनर में काम कर गांधी कथ कहते सेठी दलित आंदोलन लोक मैंने बसिकी गांधी गांधी कथ न कहले भी गांधी काम से निकट अतीत केरल जो कथ घटे देखिए महात्मा गांधी यूनिवर्सिटी गोटे झील अनशन बसी किसी दिन अनशन बसला दाबी पूरण है तो ये मानने विभिन्न स्थान देश सारा जो मैंने विभिन्न प्रकार मान जो आप जन आंदोलन हो बा लोको तांकर निज कथा सरकार को सामना रे थौचंती केते क्षेत्र रे होय तो व्यतिक्रम थाई पारे किंतु मूल तो मते लागे कि अधिकांश क्षेत्र रे गांधी को विचार गांधी को रास्ता रे ही लोक वर्तमान चली चंती मते काई सेटा लागे तेणु मु आपण मान को अधिक संभव नबी ने मु सुजीत बाबू को संपर्क करती कि कहिबी जे से तो हूँ मो गुरु भाई मैंने बापा मो शिक्षक थे तेणु से सूत्र से मोर गुरु भाई तेणु मुझे भाई हिसाब से स्नेह करे एवं माने बहुत भल पाए एवं एकेडमिक एक्सलेंस मुझे तले ओडिशा रे जो किछु जण गांधी संपर्क में बारंबार चर्चा करते भितर सुजित भाई जड़े आमर ओडिया लिखुवा प्रहलाद सिंह हेले अभिराम विश्वाल हेले दास बेनूर सार हेले सत्यनारायण साहू हेले एमाने ओडिया रे लिखुचंते गांधी को संपर्क रे चर्चा करुचंते एवं से जगह रे सुजित बाबू मध्य ताको सहित जोग दैचंते से मध्य ओडिया रे ओडिया भाषा रे गांधी को संपर्क रे से चर्चा करुचंते विभिन्न संवाद पत्र रे सेटा आपण माने देखुचंते संवाद पत्र रे बाहरुचे एवं इंग्रजी रे जो किछि जण व्यक्ति जो माने गांधी को संपर्क रे चर्चा करुचंते नेशनल लेवल रे मध्य से रामचंद्र गुहा होंतु गोपाल कृष्ण गांधी होंतु बा आउ अनेक व्यक्ति विशेष जो मैंने गांधी संपर्क में चर्चा करते कहीं लगे सुजित बाबू कंट्रीब्यूशन से जगह रही नेशनल कॉन्टेक्स्ट इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट से गांधीजी संपर्क में चर्चा करता नुआ नुआ तत्व अवधारणा करम सामने रखुं से व्यक्तिगत भाव में मुझे मानने मो कृतज्ञता जनाऊँ से आग को सभी लिखतु आज सकाळे मते को फोन करथिली मु कहली सुजित भाई गोटे काम करिवो कहले कौन मु कहली गांधी को संपर्क रे गोटे छोटिया पुस्तिका मते दरकार 12 13 पृष्ठा रहितबो आबे विभिन्न गाँव मानक वर्तमान छोटिया छोटा लाइब्रेरी करुछु छोटिया छोटा पाठागार करुछु गाँव मानक ज्ञान पसरा बोली करुछु सेई गाँव रो लोक मानकु पढिबा पई सादा साधारण ओडिया भाषा रे छोटिया पुस्तिका आकार रे गांधी को संपर्क रे किछि पुस्तिका तयारी कर मुझे अनुरोध करी सकाले आज से भी ताकू स्वीकृति देखती मुझे अधिक समय नेबी ना सुजित बाबू को विषय रे माने किछि इंट्रोडक्शन देवा दरकार ना सुजित बाबू निजे ही निजर परिचय तांको इंट्रोडक्शन देवार कौन से आवश्यकता ना आम अधिक समय नवा ना बेसी बेसी समय मुझे चाहिए सुजित बाबू ठार आम शुणा तेणु मु पुणि थे हांडीर विश्वविद्यालय समस्त कर्मकर्ता एवं स्वतंत्र भाव में पूज्य कुलपति महोदय को मु मोर कृतज्ञता जनाऊँ एवं मोर वक्तव्य संगु करुची नमस्कार जय हिंद बहुत धन्यवाद सर बहुत धन्यवाद सर डॉक्टर किशोर मेहर सर मोर धन्यवाद सर महान विचार तेणु आलोचना करने विधेयक तेज समय वर्तमान
मुख्य अतिथि तथा मुख्य वक्ता डॉक्टर सुजीत कुमार कुशेत सीनियर फेलो न्यू दिल्ली आम आमंत्रण आमंत्रण जन गांधी सम्बन्धी शुण सर प्लीज सर डॉक्टर सुजीत कुमार समस्त को नमस्कार समस्त को आभार किशोर सर का ऑडियो ऑडियो आज सभार जे मुख्य प्रोफेसर संजय कुमार शतपथी सर माननीय कुलपति कलाहांडी विश्वविद्यालय कलाहांडी विश्वविद्यालय माननीयवर श्री रजिस्ट्रार महोदय तथा कलाहांडी विश्वविद्यालय राजनीति शास्त्र विभाग मुख्य एवं डॉक्टर जयदेव साहू महाशय आज एठार उपस्थित थिबा समस्त गांधी प्रेमी तथा बुद्धिजीवी तथा सुधीवृंद तथा मोर अग्रज एवं बड़ भाई डॉक्टर किशोर मेहर महाशय जी मोर गोटे गोटे विस्तार भाव में मोर परिचय करेले सेतेबे समस्त को कृतज्ञता जनाउछि विशेष करी प्रोफेसर संजय शतपथी सार को जे मते आमंत्रण जनाइछन्ति किछि कहबा पई मते गोटे सुजोग दिछन्ति आपण मन सामने गांधी चिंतन अनन्य चिंतन उपरे मोर किछि वक्तव्य रखिबाकु आज एठारे अछन्ति प्रोफेसर आम समस्त बरेण्य प्रोफेसर फणिंदम देव सार मध्य तांकु मध्य मोर सशस्त्र प्रणाम जनाउछि आज गोटे अनन्य दिवस कारण आम समस्ते पहुंचीचु 2021 मसीहारे 2021 मसीहा हूँ गांधी चिंतन रोटे 100 वर्ष जोठारे आरंभ होता गांधी दरिद्र नारायण सहित परिचित हेबार 100 वर्ष ठीक 100 वर्ष पूर्व 1921 मसीहा सेप्टेम्बर मसरे दक्षिण दक्षिण भारत मदुराई सहर पाखे गांधी निजर चिराचरित गुजराती वेशभूषा छाड़ी ए भारत बर्षर जनसाधारण जो चिराचरित वेश गोटे साधारण धोती एवं जोटा ओडिया भाव में कह गले ओडिया भाषा कह गले आंठू लुचु नथिबा धोती को आहरण करते तेणु से 100 वर्षर जो आज शतवार्षिकी गोटे अनन्य घटना द्वितीय अनन्य घटना गांधी विचार सहित जोड़ी ये देशद्रोह मामलें जो 124A/124 क धाराटी भारतीय पिंगल कोड बा इंडियन पेनाल कोड सहित व्यवहार करा जाए तार आज गांधी तार चर्चा आनी गोटे विषय वस्तु को लिखी सार मध्य शतवार्षिकी एवं आम माटीर महान कवि गंगाधर मेहर गोटे रचना 1921 मसीहा लिखी जोटा साधारण जनता सहित संप्रक्त से अन्न कवितार नाटा है अन्न एवं आज आप देखिए ये तीन टी घटना सहित यार प्रासंगिकता रही 100 वर्ष पर तेणु आज ये दुई विभूति से महात्मा गांधी एवं ए मटीर अन्यतम बरपुत्र गंगाधर मेहर इमान को सशद्ध मोर प्रणाम जनाऊँ एवं वक्तव्य आरंभ मोर आरंभ करुच गांधी जो अनबद्य जो भारतीय दर्शन प्रति भारतीय राजनीतिक दर्शन प्रति अर्थनीति प्रति एवं सर्वतोपरि समग्र मानव समाज प्रति जो दर्शन प्रासंगिकता रही आज से उपस्थापन करी महात्मा गांधी 1893 मसीहा गोटे जात्रा आरंभ करते से जत्राटी हूँ 1893 मसीहार जो जत्राटी 1893 समग्र पृथ्वीर समग्र मानव समाज गोटे अनन्य जत्रा गोटे साधारण जत्रा नाला मोहनदास करमचंद गांधी 24 वर्ष युवक जत्रा आरंभ करुले बम्बे दक्षिण आफ्रिका एवं से 1893 आज जन युवक से मध्य जत्रा करुले भारत बर्षर चिकागो को सी नरेन्द्रनाथ दत्त परवर्त समय से हेले स्वामी विवेकानंद आज जन व्यक्ति से 1893 मसीहा जत्रा करुले लंडन रु फेर इंग्लैंड रु फेरुले भारत बर्ष को सी अरविंद घोष परवर्त समय से हेले श्री अरविंद तेनाली तीन व्यक्ति को देखिए 1893 हूँ भारतीय इतिहास तथा समग्र पृथ्वी इतिहास गोटे अनन्य वर्ष एवं गोटे वाक्य कह गले संभवतः नियति कह जाऊ संभवतः भगवान कहतु कि भारत वर्ष कहतु ये तीन जन विभूति को गोटे जात्रा देखा तेणु 1893 मसीहार जिते मोहनदास करमचंद गांधी आफ्रिकार पहुंची थे 1893 पहुंचला पर हिं आरंभ आरंभ होता संघर्ष होता किसी वैचारिक संघर्ष जिते सेंट पीटर्स मरीजबर्ग स्टेशन रू फिंगी दि जाइए से सेंट पीटर्स मर्ग रे गोटे सितुआ राती
से एकाकी गोटे अंधार रात बीड़े एवं सेटी से महात्मा मोहनदास करमचंद गांधी रु महात्मा गांधी हेबार जो प्रक्रिया सेठ ही आरंभ होता दृढ़ निष्पत्ति जे वर्ण वैषम्य अन्याय अनीति अराजकता विरुद्ध मु लड़ी से चाहते पैसा कमाई पारि था जोटा शेख अब्दुल्ला नहीं दक्षिण आफ्रिका को से पैसा कमाई जन भल बारिस्टर हो पारि था किंतु जो नीतिगत निष्पत्ति नहीं गोटे व्यक्तिगत निष्पत्ति नहीं अनीति अत्याचार विरुद्ध लड़ापी तेणु से देखते 24 वर्ष जन युवक आरंभ करते गोटे मानव समाज इतिहास कड़ लौटूला एवं से व्यक्ति थे मोहनदास करमचंद गांधी एवं परवर्त समय गांधीजी को जिते आम दक्षिण आफ्रिकार देखू से व्यक्तिगत भाव में किसी नीतिगत निष्पत्ति नौले जोटा मोहनदास करमचंद रु गांधी मोहनदास महात्मा गांधी रूपांतरित हबार आरंभ करते द्वितीय व्यक्ति जनक जोटा गांधी देखते गांधी मोहनदास करमचंद सहित जोजोग हुए से चार्ल्स फ्रेजर एंड्रूज सी एफ एंड्रूज दीनबंधु द्वितीय व्यक्ति थे हेनरी पोलक तृतीय व्यक्ति थे जे जे डोक आज जो व्यक्ति से देखी थे गांधी पठी थे द किंगडम ऑफ गॉड विदिन योर पुस्तक रचता एवं से बहीटी राताराति परिवर्तन करथिला एवं गांधीजी जो यात्रा टे करूथिले से यात्रा रे आ गोटे परिवर्तन हेतला गांधी जीवन रे आरंभ करथिले किछि व्यवहारिक नीतिर प्रयोग तेणु आप देखु जो यात्रा कर दक्षिण आफ्रिका रे मोहनदास करमचंद गांधी कि धीरे धीरे से परिवर्तित होती मोहनदास करमचंद गांधी रु महात्मा गांधी हेबारे एवं जो अनन्य प्रक्रिया तार गोटे मुख साक्षी थे निजर स्त्री कस्तूरबा गांधी कस्तूरबा गांधी जन साधारण भारतीय महिला जो अभिभूत होती से अनुभव हो मो स्वामी भितर किसी पर जन महिला भाव से स्वीकार कर पार ना जन व्यक्ति महात्मा हबार जो प्रक्रिया से जन प्रत्यक्षदर्शी द्वितीय प्रत्यक्षदर्शी टी हूँ हेनरी पोलक गांधी जे अनन्य सहयोगी एवं गांधी जो अनन्य सहयोगी हेनरी पोलक दुई जन जोहान्सबर्ग गोटे घर रहा पाखापाखि दुई वर्ष एवं गांधी जने साधारण मनीष भाव जिते स्त्री आसती मिली पोलक दक्षिण आफ्रिका को गांधी जोहान्सबर्ग स्टेशन स्वागत करती एवं हेनरी पोलक पिता गोटे चिठी लिखती महात्मा गांधी एम के गांधी को से समय जे हेनरी आ मिली पोलक बहुत केमी न होगा कथा किंतु गांधी जड़े मनीष जड़े अनन्य पुरुष से चिंता कले से गोटे उत्तर दौरान हेनरी पोलक पिता गोटे चिठी से लिखुंट जदि मिली पोलक देह दक्षिण आफ्रिका खराब हुए देह खराब भल केमती हे से दायित्व मुबी एवं बहुत करार दायित्व गांधी नहीं गांधी जन बारिष्ठ भाव से विवाह को संपन्न करते दीर्घ दुई वर्ष गोटे नुआ दंपति ब्रिटिश दंपति हेनरी पोलक मिली पोलक गांधीजी सहित गोटे घर से गोटे घरे रही गोटे तल घरे रोते हेनरी पोलक मिली पोलक उपर प्रकोष्ठ रोते मोहनदास करमचंद गांधी एवं कस्तूरबा गांधी दिने गोटे घटना है दिज भाई किसी मतांतर है हेनरी पोलक गांधीजी भितर मोहनदास से मोहनदास करमचंद गांधी गोटे घटना रे मोहनदास करमचंद गांधी किसी से मत चाहते कि गांधी देना हेनरी पोलक सहित द्वारा कथा ही ना दुई पर मिसिक रात्रि भोजन करुले दुई रात्रि भोजन कला मध्य महात्मा गांधी सहित किसी कथा बार्ता करपर गोटे सप्ताह बीती जोटा मिली पोलक अनुभव कले मिली पोलक दिने जा गांधी को साहस कर पचारे मिस्टर गांधी कौन है मिस्टर गांधी कहते मोहनदास करमचंद कहते तुम स्वामी कथा बार्ता हो मिली पोलक से कहते इट इज नॉट माय हस्बैंड इट इज यू एटा आपण ही कर गांधी से किसी समय स्तब्ध ही रही गांधी मतलब मनीष जोटा गोटे अन्य मनीष परिचय से परिवर्तित होती परवर्त समय निजर भूल मागिंट हेनरी पोलक को पुनः से आरंभ कर गोटे गोटे साक्ष्य गोटे सख्य गोटे बंधुत्वर नुआ दर्शन एवं परवर्त समय मिली पोलक हे गांधी गोटे गोटे ऑटोबायोग्राफी गोटे बायोग्राफी जीवन कार भाव उत्तरित हमें मिली पोलक प्रथम व्यक्ति होंगे जे जे डोक जिते गांधी पहुंचे 1893 दक्षिण आफ्रिकार 1907 बेलू जे जे डोक नाम जन दक्षिण आफ्रिकीय व्यक्ति गांधी प्रथम जीवनी रचना करती द्वितीय व्यक्ति होंगे मिली पोलक
ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ନିଜେ ଗାନ୍ଧୀ ଲେଖନ୍ତି ତାଙ୍କର ଜୀବନ ଯୋଉଟା ଅଟୋବାୟୋଗ୍ରାଫି ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ କିନ୍ତୁ ଅଟୋବାୟୋଗ୍ରାଫି ଅଫ୍ ଦି ଅଟୋବାୟୋଗ୍ରାଫି ମାଇ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ ଇଜ୍ ଟ୍ରୁଥ୍ କିନ୍ତୁ ଏ ଭିତରେ ଯୋଉ ପରିବର୍ତ୍ତନଟି ଆମେ ଦେଖୁ ଗୋଟେ ବିଚାରର ପରିବର୍ତ୍ତନ ହେଉଛି ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ଭିତରେ ଏବଂ ତାଙ୍କର ଚେତନାରେ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଉତ୍ତରଣ ହେଉଛି ତ 1893ରୁ ଯୋଉ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ବିଭିନ୍ନ ଘଟଣା ଦକ୍ଷିଣ ଆଫ୍ରିକାରେ ହୁଏ ସେଟା ଗୋଟେ ଅନନ୍ୟ ଦିଗ ଗାନ୍ଧୀଜୀଙ୍କର ବିଚାରରେ ଉତ୍ତରଣ ହେବାର ଦିଗରେ ପ୍ରଥମଟି ହେଉଛି ତାଙ୍କର ଅହିଂସା ଉପରେ ଆସ୍ଥା ଯେତେବେଳେ ଅହିଂସା ଉପରେ ଆମେ ବିଶ୍ୱାସ କରୁ ଅହିଂସା ଉପରେ ବିଚାର ମଧ୍ୟ କରୁ ଯେ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ଚିନ୍ତନର ସେଇଟା ମୁଖ୍ୟ ଅଙ୍ଗ ତାଙ୍କ ଗୋଟେ ଅସ୍ତ୍ର ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ସେଇଟା ଆସିଲା କୋଉଠୁ ବିଚାର ଆସିଲା କୋଉଠୁ ଏବେ ଗୋଟେ ପୁସ୍ତକ ହେଇଥିଲା ଉନ୍ମୋଚନ ତାଙ୍କର ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ଅଣନାତି ଗୋପାଳ କୃଷ୍ଣ ଗାନ୍ଧୀ ସେ ସେଠି ଲେଖୁଛନ୍ତି ଗୋଟିଏ ବହି ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ଉପରେ ଏବେ ପ୍ରକାଶିତ ହେଇଥିଲା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ଉପରେ ସେ ଲେଖୁଛନ୍ତି ଏବଂ ସେ କହୁଛନ୍ତି ରେଷ୍ଟଲେସ୍ ଏଜ୍ ମର୍କ୍ୟୁରି ଗୋଟେ ପାରଦ ଭଳିଆ ସେ ଗୋଟେ ଅସ୍ଥିର ଥିଲେ କାରଣ ତାଙ୍କ ଭିତରେ ଥିଲା କିଛି କରିବାର ଗୋଟେ ନିଶା ବାଲ୍ୟକାଳରୁ ଏବଂ ତାଙ୍କ ଉପରେ କିଛି ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିଥିଲା ଗୁଜୁରାଟୀ କବି ନରସିଂହ ମେହେଟ୍ଟାଙ୍କର ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିଛି ତାଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ଗୋଟେ ଗୁଜୁରାଟୀ ସନ୍ଥଙ୍କର ମଧ୍ୟ ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିଛି ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଦକ୍ଷିଣ ଆଫ୍ରିକାରେ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କର ପରିଚୟ ହେଇଛି ଲିଓ ଟଲଷ୍ଟୟଙ୍କ ପ୍ରତି ଲିଓ ଟଲଷ୍ଟୟ ତାଙ୍କ ଗଭୀର ଭାବରେ ପ୍ରଭାବିତ କରିଛନ୍ତି ଗୋଟେ ହେଲା ଅହିଂସାର ଗୋଟେ ହେଲା ସତ୍ୟାଗ୍ରହ ପ୍ରତି ଏବଂ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ଯୋଉ ବ୍ରହ୍ମଚର୍ଯ୍ୟ ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଯୋଉ ଅର୍ଥନୈତିକ ବିଚାରଟି ମଧ୍ୟ ଆସେ ବିଭିନ୍ନ ସମୟରେ ଆମେ ଦେଖୁ ଅର୍ଥନୀତି ଚିନ୍ତାର ଯୋଉ ଟ୍ରଷ୍ଟିସିପ୍ଟି ତେଣୁ ଆଜିର ଯୋଉ ଚର୍ଚ୍ଚା ପରିଚର୍ଚ୍ଚା ଏଠି ଆମେ ଆଲୋଚନା କରୁଛୁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ବିନ୍ଦୁରେ ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ପ୍ରଥମେ ଆରମ୍ଭ କରିବା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ଯୋଉ ଅହିଂସା ଗାନ୍ଧୀ ମୂଳତଃ ଯୋଉ ଆମର ରାଜା ହରିଶ୍ଚନ୍ଦ୍ର ହଉ କିମ୍ବା ଭାରତୀୟ ଯୋଉ ବିଭିନ୍ନ ଦର୍ଶନ ଅଛି ତା ଉପରେ ପ୍ରଭାବ ତାଙ୍କ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଥିଲା ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ ଗାନ୍ଧୀ ଯେତେବେଳେ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ହେବାର ଯୋଉ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହଉଥିଲେ ପରିବର୍ତ୍ତିତ ହଉଥିଲେ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଆରମ୍ଭ ହେଇଥିଲା ସେ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ଗୀତା ଦର୍ଶନ ମଧ୍ୟ ତ ଗୀତାରେ ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତି ଗୋଟେ ଦର୍ଶନ ହଉଛି ଯେ ଜଣେ ଅନ୍ଧ ବ୍ୟକ୍ତି ହେଲେ ଧୃତରାଷ୍ଟ୍ର କ୍ଷମତା ଏବଂ ପୁତ୍ରମୋହ ଏବଂ ସାମ୍ରାଜ୍ୟ ବିସ୍ତାର କରିବା ଯୋଉ ନିଶା ଗୋଟେ ମଣିଷ ଭିତରେ ଯେତେବେଳେ ଆସେ ସେ ଗୋଟେ ସେ ହିଂସାର ପରବର୍ତ୍ତୀ ହୁଏ ହିଂସାର ବଶବର୍ତ୍ତୀ ହୁଏ ଏବଂ ସେ ଗୋଟେ ପ୍ରତୀକ ହୁଏ ଧୃତରାଷ୍ଟ୍ର ଏବଂ ତାର ସମ୍ବାଦ ହଉଛି ଜଣେ ହଉଛନ୍ତି ଜଣେ ଦିବ୍ୟଦ୍ରଷ୍ଟା ସହିତ ଜଣେ ସାଧାରଣ ମଣିଷ ସେ ହେଲେ ଜଣେ ସାରଥୀ ସେ ହେଲେ ସଞ୍ଜୟ ତେଣୁ ଗୀତାର ଦର୍ଶନ ତାଙ୍କୁ ବହୁତ ଭାବେ ପ୍ରଭାବିତ କରିଥିଲେ ଦର୍ଶନ ସବୁ ନେଇଥିଲେ ଗୋଟେ ପ୍ରତୀକ ଭାବରେ ଯେ ପ୍ରତୀକଟା ହେଲା ଅନ୍ଧ ବ୍ୟକ୍ତି ଏବଂ ଜଣେ ଚେତନାଶୀଳ ମଣିଷ ଯାହାର ଗୋଟେ ତୃତୀୟ ନୟନ ଥିଲା ସଞ୍ଜୟଙ୍କର ତାଙ୍କର ଭିତରେ ବାତାନ ତାଙ୍କ ଭିତରେ କଥୋପତନ ହେଇଛି ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ଆଉ ଜଣେ ବହୁତ ଭାବରେ ପ୍ରଭାବିତ କରିଥିଲେ ସେ ହେଲେ ସକ୍ରେଟିସ୍ ସକ୍ରେଟିସ୍ ଯୋଉ ଓଡ଼ିଆ ଲେଖକ ହେଲେ ପ୍ରତିଜ୍ଞସା ଲେଖକ ହଉଛନ୍ତି ଚନ୍ଦ୍ରଶେଖର ରଥ ତାଙ୍କ ଭାଷାରେ ସକ୍ରେଟିସ୍ ହଉଛନ୍ତି ସତ୍ୟ ଧର୍ମା ମଣିଷ ଗାନ୍ଧୀ ହଉଛନ୍ତି ସତ୍ୟ ପ୍ରୟୋଗକାରୀ ତ ସତ୍ୟ ଧର୍ମା ମଣିଷ ଜଣେ ସତ୍ୟ ପ୍ରୟୋଗକାରୀଙ୍କୁ ବହୁତ ଭାବେ ପ୍ରଭାବିତ କରିଥିଲେ ଗାନ୍ଧୀଜୀ ସକ୍ରେଟିସ୍ଙ୍କର ଯୋଉ ରଚନା ତାଙ୍କର ଜଣେ ପୁସ୍ତକ ଥିଲା କ୍ରିଟୋ ନାମରେ ଆମେ ସକ୍ରେଟିସ୍ଙ୍କର ଯେତେବେଳେ ଦର୍ଶନ ଦେଖୁ ସକ୍ରେଟିସ୍ ଏବଂ କ୍ରିଟୋଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଗୋଟେ ବାର୍ତ୍ତା ଗୋଟେ କଥୋପକଥନ ହୁଏ ଯୋଉଟା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ବହୁତ ସମୟରେ ପ୍ରଭାବିତ କରିଥିଲା କିଛି ସେ ଗୁଜୁରାଟୀ ଭାଷାରେ ମଧ୍ୟ ଅନୁବାଦ କରିଥିଲେ ତ ଅହିଂସା କଥା ଯେତେବେଳେ ଉଠେ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ସମ୍ଭବତଃ ତାହା ତାଙ୍କର ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ଭାବରେ ଥିଲା ତାଙ୍କ ଚେତନାରେ ମିଶିକି ଥିଲା କିଛି ଭାରତୀୟ ଦର୍ଶନ କିଛି ଭାରତୀୟ ଚିନ୍ତନ ଏବଂ କିଛି ୟୁରୋପୀୟ ଚିନ୍ତନ ତାଙ୍କୁ ପ୍ରଭାବିତ କରିଥିଲା ଯୋଉଟା ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ତାଙ୍କ ଅସ୍ତ୍ର ଭାବରେ ସେ କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ ଗାନ୍ଧୀ ଆଫ୍ରିକାରେ ଜୀବନଯାପନ କରୁଥିଲେ ଆଉ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଗଭୀର ଭାବରେ ପ୍ରଭାବିତ କରିଥିଲେ ସେ ହେଲେ ଲିଥୁଆନିଆରେ ଜନ୍ମ ହୋଇଥିବା ତାଙ୍କର ଘନିଷ୍ଠ ସହଯୋଗୀ ଡକ୍ଟର ହେଲମେନ୍ କେଲେନବେକ୍ କେଲେନବେକ୍ ଥିଲେ ଜଣେ ଧନାଢ଼୍ୟ ବ୍ୟକ୍ତି କିନ୍ତୁ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ପ୍ରତି ସେ ଏତେ ଅନୁରକ୍ତ ଥିଲେ ଯେ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ସେ ସମସ୍ତ ବନ୍ଧୁଙ୍କ ସହିତ ତାଙ୍କର ଯେତେ ଘନିଷ୍ଠତା ଥିଲା ସବୁଥିରେ ବେଶୀ ଘନିଷ୍ଠତା ଥିଲା ଡକ୍ଟର ହେଲମେନ୍ କେଲେନବେକ୍ଙ୍କ ସହିତ ଦ୍ୱିତୀୟ ଘନିଷ୍ଠତା ଥିଲା ହେନ୍ରି ପୋଲକ୍ଙ୍କ ସହିତ ଏବଂ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ଯେ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ଜୀବନ ସାରା ଯେ ଦେଖିଥିଲେ ସିଏଫ୍ ଏଣ୍ଡ୍ରୁଜ୍ ଦୀନବନ୍ଧୁ ଯେ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ଜୀବନ ସାରା ଯେତେବେଳେ ସେ ଗାନ୍ଧୀ ଏମ୍କେ ଗାନ୍ଧୀ ଥିଲେ କିମ୍ବା ଗାନ୍ଧୀ ମହାତ୍ମା ହେଇସାରିଥିଲେ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି ତାଙ୍କୁ କହୁଥିଲେ ମୋହନ ଭାବରେ ସମ୍ବୋଧିତ କରୁଥିଲେ ସେ ହେଲେ ସିଏଫ୍ ଏଣ୍ଡ୍ରୁଜ୍ ଏବଂ ଗୋଟେ ସମୟରେ ଯେତେବେଳେ କସ୍ତୁରବା ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କୁ କିଛି ସମୟ ମୋହନ କରି ସମ୍ବୋଧନ କରୁଥିଲେ କିନ୍ତୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ କସ୍ତୁରବା ମଧ୍ୟ କରିନାହାନ୍ତି କାରଣ ସେ ବିଚାରର ଯୋଉ ପରିବର୍ତ୍ତନ ହଉଥିଲା ସେ ଦେଖୁଥିଲେ ସେତେବେଳେ ପ୍ରଭାବିତ ହେଇଥିଲେ ତେଣୁ ଏଇ କିଛି ଯୋଉ ଘଟଣା ଦକ୍ଷିଣ ଆଫ୍ରିକାରେ ତାଙ୍କୁ ପରିବର୍ତ୍ତିତ କରିଥିଲା ସେ ଗୋଟେ ବିଷୟରେ ଆରମ୍ଭ କରିବା ଯେ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ଯୋଉ ଅର୍ଥନୈତିକ ଚିନ୍ତନଟି ଆସେ ନ୍ୟାସବାଦ ବା ଟ୍ରଷ୍ଟିସିପ୍
ଏବଂ ସେଥିସହିତ ଯୋଡ଼ି ହୁଏ ଯେ ମଣିଷ ଜୀବନ କେମିତି ଗୋଟେ ନୀତିଗତ ଜୀବନ ହେବା କଥା, ନୈତିକତା ଭିତରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ ନୈତିକତା ମଧ୍ୟରେ ଭର୍ତ୍ତି ହେଇଯାଇଥିବା କଥା, ଯୋଉଟା ରାଜନୀତି ଦର୍ଶନରେ ଦେଖାଯାଏ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ବିଚାରରେ, ଯେ ଧର୍ମ ଏବଂ ରାଜନୀତି ସହିତ ଯୋଉ ଅପୂର୍ବ ମିଶ୍ରଣଟି ଯୋଉଟା ଗାନ୍ଧିଜୀ କରିଥିଲେ। ଧର୍ମ ଏଠି ଗୋଟେ ପୂଜା ବିଧି ସହିତ ଜଡିତ ନୁହଁ, ଧର୍ମ ହେଲା ଗୋଟେ ନୈତିକତାର ଧର୍ମ ଧାରୟତି, ଯୋଉଟା ଆମକୁ ଧାରଣ କରେ, ସାଧାରଣ ମଣିଷକୁ ଧାରଣ କରେ ସେଇଟା ହେଲା ଧର୍ମ। ତ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ପାଇଁ ଧର୍ମ ଥିଲା ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକତା, ତ ଜୀବନରେ ସବୁବେଳେ ସେ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକତା ଉପରେ ପ୍ରାଧାନ୍ୟ ଦେଇଥିଲେ ଏବଂ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକତାକୁ ନେଇ ରାଜନୀତିରେ ଯୋଉ ପରିବର୍ତ୍ତନ, ରାଜନୀତିକୁ ଯୋଉ ଶୁଦ୍ଧତା ଆଣିବାର ଯୋଉ ପ୍ରକ୍ରିୟାଟି ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ଦକ୍ଷିଣ ଆଫ୍ରିକାରେ ହିଁ ମଧ୍ୟ କରିଥିଲେ। ଯେତେବେଳେ ଭାରତକୁ ସେ ଫେରନ୍ତି 1915 ମସିହାରେ ଆରମ୍ଭ କରନ୍ତି ଗୋଟେ ଆଶ୍ରମ ଜୀବନ ସାବରମତୀ କୂଳରେ, କିଛି ଦିନ ରହନ୍ତି ସେ କୋଚରା ବଙ୍ଗଲରେ, ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ସାବରମତୀ ଆଶ୍ରମକୁ ଆସନ୍ତି ସାବରମତୀ ନଦୀ କୂଳରେ। ସାବରମତୀ ନଦୀ ହେଉଛି ଋଷି ଦଧିଚିଙ୍କର ଆଶ୍ରମ ସେ ଗୋଟେ ସମୟରେ ଥିଲା, ଯୋଉଟା ଭାରତୀୟ ଆମ ଇତିହାସ କହେ। ଏବଂ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କ ଅନୁସାରେ ଦଧିଚି ଥିଲେ ଯେ ନିଜ ଅସ୍ଥି ଦେଇଥିଲେ ଇନ୍ଦ୍ରଙ୍କୁ ଅନ୍ୟାୟ ବିରୁଦ୍ଧରେ ଲଢିବା ପାଇଁ। ଗାନ୍ଧୀ ସମ୍ଭବତଃ ସେଇ ଗୋଟେ ଦର୍ଶନର ଅନ୍ୟତମ ବ୍ୟକ୍ତି, ସେ ବିଚାରକୁ ଆଗକୁ ନେବାର ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି, ଅନ୍ୟାୟ ଅତ୍ୟାଚାର ଭିତରେ ଲଢିବା ବ୍ୟକ୍ତି। ଏବଂ ତ ଆମେ ଦେଖୁ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ଜୀବନଯାତ୍ରା, ମହାତ୍ମା ମୋହନଦାସ କରମଚାନ୍ଦରୁ ମୋହନଦାସରୁ ମହାତ୍ମା ହେବା ଭିତରେ ସେ ଆଫ୍ରିକାରେ 2 ଆଶ୍ରମ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରନ୍ତି। ଗୋଟେ ହେଲା ଟଲଷ୍ଟୟ ଫାର୍ମଙ୍କ ନାଁ ଟଲଷ୍ଟୟ ନାଁ ଦେବା ପଛରେ ଯୋଉ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କର ଭୂମିକା ଥିଲା ସେ ହେଲେ ଡକ୍ଟର ହେରମେନ୍ କେଲେନବେକ୍। ହେରମେନ୍ କେଲେନବେକ୍ ଜୋହାନ୍ସବର୍ଗ ପାଖରେ ପାଖାପାଖି 1100 ଏକର ଜମି ନିଜେ କିଣି ଗାନ୍ଧୀଙ୍କୁ ଉପହାର ଦେଇଥିଲେ ଏବଂ ସେଇଠି ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା କିଛି ବିଚାରର ବ୍ୟବହାରିକ ରୂପ। ସାମାଜିକ ଜୀବନ, ବ୍ୟକ୍ତିଗତରେ ବ୍ରହ୍ମଚର୍ଯ୍ୟ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସମାନ ଭାବରେ ଦେଖିବାର ନୀତି ଏବଂ ଗୋଟେ ନୈତିକତାମୟ ଜୀବନର ଯୋଉ ଗୋଟେ ବ୍ୟବହାରିକ ରୂପ ଗାନ୍ଧୀ ଦେବାକୁ ପ୍ରଚେଷ୍ଟା କରିଥିଲେ, ଯୋଉଟା ଆମେ ଟଲଷ୍ଟୟ ଫାର୍ମରେ ମଧ୍ୟ ଦେଖୁ। ଏବଂ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଗାନ୍ଧୀ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ଆଉ ଗୋଟେ ଆଶ୍ରମ ଦକ୍ଷିଣ ଆଫ୍ରିକାରେ, ତା ନାଁ ଦେଇଥିଲେ ଫିନିକ୍ସ ଆଶ୍ରମ। ଫିନିକ୍ସ ଶବ୍ଦର ଅର୍ଥଟି ହେଉଛି ଗୋଟେ ଜର୍ମା ଜାତିର ସେ ପ୍ରତୀକ ଏବଂ ଫିନିକ୍ସ ଶବ୍ଦର ଅର୍ଥଟି ହେଉଛି ଗୋଟେ ପକ୍ଷୀ। ପକ୍ଷୀଟି ଯେତେବେଳେ ଜାଣେ ଯେ ନିଜର ମୃତ୍ୟୁ ଅସମ୍ଭବ ଭାବି ସେ ସୂର୍ଯ୍ୟଙ୍କ ଉପରେ ଗତି କରେ ଏବଂ ସୂର୍ଯ୍ୟଙ୍କ ପାଖରେ ଯେତେବେଳେ ପହଞ୍ଚେ ସେ ସେଠି ପୋଡ଼ି ପାଉଁଶ ହୁଏ ଏବଂ ପୃଥିବୀ ପୃଷ୍ଠରେ ପଡ଼େ। ପୃଥିବୀ ପୃଷ୍ଠରେ ଯେତେବେଳେ ପଡ଼େ ନୂଆ ପକ୍ଷୀ ଶାବକ ଜାତ ହୁଅନ୍ତି। ତ ଗାନ୍ଧୀ ତାକୁ ଆଦର୍ଶ ଭାବରେ ନେଇଥିଲେ ଯେ ସେ ଚିରନ୍ତନ ଶକ୍ତିର ପ୍ରତୀକ, ମୃତ୍ୟୁ ଉପରେ ଜୀବନର ପ୍ରତୀକ, ଅନ୍ୟାୟ ଉପରେ ନ୍ୟାୟର ପ୍ରତୀକ, ଅନ୍ଧାର ଉପରେ ଆଲୋକର ପ୍ରତୀକ, ଅରାଜକତା ଉପରେ ନ୍ୟାୟର ପ୍ରତୀକ। ଏବଂ ଗାନ୍ଧୀ ଚାହିଁଥିଲେ ଅହିଂସା, ସତ୍ୟାଗ୍ରହ, ଅପରିଗ୍ରହ ଏବଂ ଅସହଯୋଗ ତଥା ନ୍ୟାଚିବାଦ ଯୋଉ ତାଙ୍କର ଯୋଉ ଚିନ୍ତନ, ଏସବୁ ଗୋଟେ ଚିରନ୍ତନ ସତ୍ୟ ଭାବରେ ତାକୁ ନେଇଥିଲେ। ସେଥିପାଇଁ ସେ ଆଶ୍ରମ ନାଁ ଦେଇଥିଲେ ଫିନିକ୍ସ ଆଶ୍ରମ। ଦ୍ୱିତୀୟ କଥାଟି ଆମେ ଯେତେବେଳେ ଦେଖୁ 1930 ମସିହାରେ ସେତେବେଳେ ଆରମ୍ଭ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କର ଲବଣ ସତ୍ୟାଗ୍ରହଟି। ଲବଣ ସତ୍ୟାଗ୍ରହ ସମୟରେ ସେ ଆରମ୍ଭ କରୁଛନ୍ତି ଗୋଟେ ବିଧି ବ୍ୟବସ୍ଥା ଭାବରେ। ସେତେବେଳେ ବ୍ରିଟିଶ ସରକାର ଲୁଣରୁ କର ଆଦାୟ କରୁଥିଲେ 8.2% କର ଏବଂ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ ବଡ ଅସ୍ତ୍ର ଥିଲା। କିନ୍ତୁ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ଆରମ୍ଭ କରୁଛନ୍ତି ସାଧାରଣ ମଣିଷ ଏବଂ ଗୋଟେ ଅନ୍ୟାୟ ବିରୁଦ୍ଧରେ ଲଢିବାର ଶକ୍ତିର ଯୋଉ ସମାବେଶ ଗାନ୍ଧୀ ଆରମ୍ଭ କରୁ 1930 ସାବରମତୀରୁ ଦକ୍ଷିଣ ଦାଣ୍ଡି ଯାତ୍ରା। ଏବଂ ଏଇଠି ଗୋପାଳକୃଷ୍ଣ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ଗୋଟେ ଉକ୍ତି ଅଛି, ସେ କହୁଛନ୍ତି ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ ଯେତେବେଳେ 1930 ସଲ୍ଟ ସତ୍ୟାଗ୍ରହ କିମ୍ବା ଲବଣ ସତ୍ୟାଗ୍ରହ ଆରମ୍ଭ କରୁଛନ୍ତି, ଇଂରାଜୀ ଭାଷାରେ କହିବାକୁ ଗଲେ ସେଇଟା ଥିଲା ସିଉ ଜେନେରିସିସ୍, ଅର୍ଥ ସେଟା ଗୋଟେ ଅନନ୍ୟ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଥିଲା, ଗୋଟେ ତାର କୌଣସି ଅତୀତ ନାହିଁ, ତାର କୌଣସି ଭବିଷ୍ୟତ ନାହିଁ, ତାର ଗୋଟେ ଅନନ୍ୟ, ତାର କୌଣସି ପ୍ରତିବିମ୍ବ ନାହିଁ, ତାର କୌଣସି ପ୍ରତିଛବି ନାହିଁ। ଯୋଉ ସିଉ ଜେନେରିସିସ୍ ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ବିଚାରର ଅନନ୍ୟ, ସେଇଟା ଗାନ୍ଧୀ ଚାହିଁଥିଲେ ବ୍ରିଟିଶ ସରକାର ସହିତ ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ବାତାନୁପାତ ହେଇପାରିଥାନ୍ତା, ତେଣୁ ଗାନ୍ଧୀ ଚାହୁଁଥିଲେ ସାଧାରଣ ମଣିଷକୁ ନେଇ ସ୍ୱାଧୀନତା ସଂଗ୍ରାମ ପାଇଁ। ଦ୍ୱିତୀୟ ବିଚାରଟି ଏଠି ଆସେ ଯେତେବେଳେ ମହାତ୍ମା ଗାନ୍ଧୀ 1922 ମସିହାରେ ଯେତେବେଳେ ଭାରତୀୟ ସ୍ୱାଧୀନତା ସଂଗ୍ରାମ ଗୋଟେ ନିର୍ଣ୍ଣାୟକ ମୋଡ଼ରେ ପହଞ୍ଚିଛି, ତାଙ୍କ ବିଚାର ଦେଖନ୍ତୁ, ତାଙ୍କ ବିଚାରର ପ୍ରାସଙ୍ଗିକତା ଦେଖନ୍ତୁ, ଆଜି ମଧ୍ୟ ଅଛି। 1922 ମସିହା ଯେତେବେଳେ ଭାରତୀୟ ସଂଗ୍ରାମ ଗୋଟେ ନିର୍ଣ୍ଣାୟକ ମୋଡ଼ରେ ପହଞ୍ଚିଛି, ଗାନ୍ଧୀ ଗୋଟେ ଛୋଟ ପୁସ୍ତକ ଲେଖୁଛନ୍ତି, ବହିଟି ନାଁ ହଉଛି ବାଲ୍ ପୋଥି ଏବଂ ବାଲ୍ ପୋଥିର ପୃଷ୍ଠା ସଂଖ୍ୟା ହଉଛି ମାତ୍ର 8 ଏବଂ ସେଥିରେ ଗୋଟେ ବିଚାର, ଗାନ୍ଧୀ ବିଚାରର ଗୋଟେ ଅନନ୍ୟ ପ୍ରକରଣ ରହିଛି। ଗାନ୍ଧୀ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ସ୍ୱାଧୀନତା ପରେ ଭାରତରେ ଯୋଉ ଗୋଟେ ସମାଜ ନିର୍ମାଣ ହେବ ସେଥିରେ ନାରୀ ଏବଂ ପୁରୁଷଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କୌଣସି ବିଭେଦ ରହିବ ନାହିଁ, ସମସ୍ତେ ସମାନ ଦାୟିତ୍ୱ ନେବେ। ତ ଆଜି ଯୋଉଟା ଆମେ ଜେଣ୍ଡର ଇକ୍ୱାଲିଟି
कथा आज आरंभ करुचु आज सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल टा कहूँ जेंडर इक्वलिटी बहुत गोटे गुरुत्वपूर्ण विषय गांधी आरंभ कर 1922 से लिखुच्च लिखिपार गोटे राजनीतिक दर्शन भाव कि गांधी अनन्य रचनाकार विचार शक्ति एत महान रचनाकार साधारण अथच प्रभावशाली से कथोपकथन कर गोटे माँ आ गोटे पुओ मध्य माँ ताक से कहते पुओ को जे तो भौणी गोटे घरे अच्छे किंतु तो भौणी जमी गोटे घरे काम करे घर झाड़ू करवा घर बासन धोवा कपड़ा सोवा ठीक सेमती गोटे पुओ हिसाब से तोर मध्य दायित्व अच्छे तेणु तो गांधी बहुत सरल भाव जो जेंडर डिस्पेरिटी को ताकु विचार करुछंती एवं जेंडर एम्पावर कथा कहते जेंडर इक्वलिटी कथा कहते 1922 से चिंता करूँ जन भारतीय मुक्ति संग्राम जन अग्रणी सेनापति कि भविष्य समाज निर्माण विचार को प्रकट कर आज 1922 भारतीय समाज को देखिए गांधी विचार जो जेंडर इक्वलिटी कथी आज प्रासंगिकता अच्छी आज यदि भारत बर्षर यदि प्रति स्कूल रे प्रति कॉलेज रे यदि बाल पोथी को भारतीय भाषा अनुवाद करा जाए एवं तार प्रासंगिकता पुनः भारत यदि पढ़ा जाए तार प्रासंगिकता आहुरी रही तो गांधी केवल अहिंसार पूजन नथिले जेंडर इक्वलिटी एवं नारी सशक्तिकरण मध्य से जने अग्रणी पुरुष थिले तो तांक विचार अन्यतम दिग थिला सामाजिक परिवर्तन एवं तृतीय दिगटी थिला धर्म एवं राजनीति भीतर जो सहावस्थान करिबा आज आप भारत बर्ष देखते 1947 पर 2021 मध्य जो संघात बार बार ए समाज धर्म को नहीं धर्म को नहीं राजनीति भाव रही कि सब कु नहीं गांधी बहुत पूर्वर जड़े दिव्य द्रष्टा दिन दिग्द्रष्टा भवित द्रष्टा भाव देखी से सब बड़े राजनीति को परिष्कार करने राजनीति को गोटे अस्त्र भाव सामाजिक परिवर्तन अस्त्र भाव से ग्रहण कर तेनाली राजनीति कथे उठे एटी आम समस्त देखू धर्म सहित से जोड़ती धर्म हूँ गोटे आध्यात्मिक दिगटी से जो सब प्राधान्य दे आस गांधी अन्यतम चिंतन दक्षिण आफ्रिकार गोटे परिपूर्ण रूप नहीं से महात्मा मोहनदास करमचंद रु महात्मा गांधी हवा आ गोटे दिगटे देखा जाता से आरंभ करते जो अर्थनीतिक समता अर्थनीति को लेकर गोटे समाजवाद व्यावहारिक रूप टी गांधी मूल दुआ पकड़े टॉलस्टॉय आश्रम हो कि फिनिक्स आश्रम हो एवं परवर्ती समय दक्षिण आफ्रिका फेरला से करती साबरमती आश्रम किंवा परवर्ती समय से जो आरंभ करेंगे सेवाग्राम आश्रम से अर्थनैतिक दिगटी सब प्रयासरत अर्थनीति हूँ गांधी गोटे बड़ अस्त्र थिला गांधी अर्थनीति जमी बुझी थे संभवतः कौन से अर्थशास्त्री व्यावहारिक रूप से गांधी अर्थनीतिर विचार टी आरंभ हुए जिते से पढ़ी दक्षिण आफ्रिकारे हेनरी पोलक उपहार देते गोटे बही जोटा ऑटोबायोग्राफी लिखुं दि मैजिक स्पेल ऑफ ए बुक गोटे बहीर जादू परिस्पर्श बहीट ना हूँ दि किंगडम ऑफ गॉड विदिन यू से बहीटी एत प्रभावित कर देखू श्रमर मूल्य अर्थनीति जो गोटे थियोरी अच्छी गोटे नीतिगत अच्छे गोटे संकल्पना अच्छी श्रम जी कै तार गोटे मूल्य रहे गांधी से क्या कहते जी श्रम बेसी कै श्रमर महत्व सामान से कहते जड़े जदि चाषी टी कर चाष कर 8 घंटा तार पारिश्रमिक जिते हवा कथा जड़े शिक्षक विश्वविद्यालय शिक्षक से मत सामान दरमा पाइबा कथा जड़े विचारपति मत सामान दरमा पाइबा कथा सो श्रमर भैल्यू द भैल्यू अफ लेबर जो अर्थनीति कथा गांधी कह जाए आज तार प्रसंगता रही द्वितीय टी से नेउथिले जे समाज रे गुटे समाजवाद जे जेते राष्ट्रर दायित्व रहे राष्ट्रर दायित्व होउची जेते बेले गुटे जनमंगल करी राष्ट्र तार दायित्व केते रहिबा कथा एवं परवर्ती समय रे आज मते जोटा कथा हम विचार करूचु आमे तले देखुचु क्रोनिक कैपिटलिज्म कथा आज उठुची एथि किंबा गुटे अत्यधिक मात्रा रे जो पूंजीवाद एवं तार दुष्प्रभावकारी प्रभाव समाज पर पड़ी आज एवं आमे समस्त रास्ता खोजुचु जे सबते गुटे समाजवाद गोटे साधारण मनीष जो गांधी से कहते गांधी भाषा से गोटे टेलीसमैन टेलीसमैन हूँ समाज में शेष व्यक्ति टी जो कथा आज अमर्त्य सेन कहते कि दि थ्योरी ऑफ जस्टिस लेखक टेलर कहते समाज रो शेष व्यक्ति टी जी ताकि सुफल पाई न्याय मिली से जस्टिस न्याय तेनाली अमर्त्य सेन जो कथा कहते आम अर्थनीति
जो इक्विलिटी बा समानता आवश्यकता नहीं आज दरकार अच्छी इक्विटी आवश्यकता अनुसार आमर ताकु साहाज्य देवा कथा तेणु गांधी चिंतन र्यापकता देखु गोटे राष्ट्रर दायित्व कौन हवा कथा जनमंगलकारी राष्ट्र दायित्व कौन हवा कथा राष्ट्रर दायित्व साधारण मनीष प्रति एवं ताकु जदि आमे गोटे अर्थनैतिक व्यवस्था मध्य किसी सुफल दे पार गांधी तार व्यवहारिक पटा देखते गांधी कहते आज जो कहू गाँव उन्नति है गाँ जी आत्मनिर्भर हो स्वावलंबी हूँ अर्थनीतिर तार गोटे सशक्त दिग हम एवं गांधी सब बेले प्राधान्य दौले प्राधान्य देता श्रम समान मूल्य एवं समाज जिते आपते वेल्थ देखते कि संपत्ति देखते ताकु नहीं जो समाज विभाजन ताकु से जोड़ीबार प्रश्न करुछन्ति आज पृथ्वी जिते संघर्ष चली समस्त संघर्ष से गोटे व्यक्ति पाखे के संपत्ति रार मालिकाना सत्वटी के मालिकाना सत्वटी नहीं गांधी आर्चर करती थियोरी अफ ट्रस्टीशिप थियोरी अफ ट्रस्टीशिप आम ओडिशा देखु किसी समय मध्य सर्दापुर बरगढ़ रे जने थिले पद्मश्री कृपनाथ आचार्य से आरंभ करते गोटे सहयोगी भाव में कोऑपरेटिव मूवमेंट भर एवं परवर्त समय जिते गोटे व्यक्तिगत मालिकाना कि संपत्ति वृद्धि पाई अचानक भाव में कृपनाथ बाबू ताकि गोटे न्यासीवाद पर ट्रस्ट गोटे कर देते गांधीजी गोटे जो ट्रस्टीशिप था तार गोटे व्यवहारिक रूप देखो जो बुणाकार प्रति जो बुणाकार संघ हौ कि जो ट्रस्टीशिप टी देखो परवर्त समय गांधी जो अर्थनीति दिगटी को मध्य बहुत भाव में प्राधान्य देते जेसी कुमारप्पा जोटा से गांधी अर्थनीति को व्यापक भाव करसंग रही आज समाज रे पृथ्वी रे जो पूंजीवाद को नहीं जो लड़ेटी हूँ जो नियंत्रण रही ना पूंजीवाद यार दिगटी कोमती भाव नियंत्रण करें पुनश्च गांधी अति उभा हमारी जड़े त्राणकर्ता रूपे समग्र मानव समाज जे समाज जिते बड़े गोटे ट्रस्टीशिप थियोरी कि जो संकल्पना टी व्यावहारिक रूप आसो से कहते राष्ट्र से दायित्व राष्ट्र सब जनमंगलकारी राष्ट्र हे एवं राष्ट्र गोटे उत्तर दायित्व रही थोड़ा साधारण मनीष प्रति आज आप देखते साधारण मनीषर स्थित दिनक दिन आप देखिपे भारतीय अर्थनीति पृथ्वी अर्थनीति गोटे दिग देखा जाए धनी धनी हो चली गरीब आहरी गरीब हो चली तो धनी और गरीब भितर जो तारतम्य इकोनॉमिक गल्फ कह जाए जिते बेसी हम समाज से अराजकता व्याप आज संभवतः पृथ्वी आप देखते जदि किसी संघर्ष चली गोटे मनुष्य पाखे के धन रहा कथा और समाज ताकि केमती भाव में बंटन हवा कथा आज गांधी विचार जो अन्य दिगटी ये आहरी प्रासंगिक तेणु गोटे स्वल्प समय भितर गांधी को बांधि रखा असंभव तथा तो सीमित समय मध्य मोर वक्तव्य आरंभ करी मु 4:25 रे आ 5 मिनिट मध्य किसी समापन करी यार मुख्य दिग को लेकिन आ गोटे अन्य दिग गांधी को देखा जाए जो साधारण मनीष भाव में जोटा थियोरी अफ ब्यूरोक्रेसी आम आरंभ करू से हेले मैक्स वेबर मैक्स वेबर भाषा जो जे अथॉरिटी हो जाए जन जिते किसी दायित्व आसे से माने तीन प्रकार देखा जाए गोटे ट्रेडिशनल पारंपरिक द्वितीय हूँ लीगल रेशनल आईनसम्मत और तृतीय हूँ कैरिस्मेटिक गोटे सम्मोहन शक्ति से अथॉरिटी हो पारे गांधी गोटे थिला सम्मोहन शक्ति से साधारण मनीष से साधारण विषय उपर प्राधान्य दौरा तो गांधी रचनार विचार साधारण मनीषर कथा साधारण मनीषर कथा एवं मनर कथा को बहुत साधारण भाव से लिखुते सरल भाव लिखुते गांधी थे जन अनन्य संपादक गांधी थे जन अनन्य रचनाकार रचनारे संपादन जितने पत्रिका से संपादन कर दक्षिण आफ्रिका दि इंडियन ओपिनियन 4 भाषा से बाहर होता इंग्राजी हो तमिल भाषा हो गुजराती हो तथा हिंदी हो एवं आज जो कथा 100 वर्ष पूर्ति होता जो मो वक्तव्य आरंभ करी 1921 सेप्टेम्बर 29, 1921 गांधी गोटे रचना लिखी टेम्परिंग विथ दि लोयल्टी आज तार 100 वर्ष आज आप देखते भारत वर्ष गोटे गोटे विषय वस्तु समस्त आघात कै समस्त आघात कै देशद्रोह अर्थ टी कदि राष्ट्र विरुद्ध मुझे कहली कौन देशद्रोह तार परिसीमा टी कौन तार तार स्वरूप टी कौन तार अर्थ टी कौन एवं आप चिंता कर 1921 मसीह गांधी से आरंभ करते गोटे
निर्दिष्ट रूप दे 124A जो इंडियन पेनाल कोड रो 124A गांधी ताकु कहउचंती से राजकुमार आईन एवं ताकु ब्रिटिश माने पद गांधी को ऊपर प्रयोग करथिले 1922 रे गांधी तार उत्तर रखथिले कोर्ट रे एवं संभवत भारतीय दर्शन काहे कि पृथ्वी रो राजनीतिक दर्शन रे गांधी को जो उत्तर टी थिला राजनीतिक दर्शन रे हो किंबा लीगल फिलोसफी रे हो जोटा आईन रो दर्शन रे हो संभवत एते उच्च कोटि रो जो मर्मस्पर्शी गोटे विचारिक आंदोलन गांधी ही आरंभ करथिले तेनालीर गांधी को केवल साधारण मनीष भाव देखिले से देखा जाती मोहनदास करमचंद भाव गांधी भाव परवर्त समय से मोहनदास करमचंद गांधी मोहन महात्मा गांधी हवा जो प्रक्रिया से देखिले से प्रक्रिया रो उत्तीर्ण होता 1915 से भारत को प्रत्यावर्तन करती जन दक्षिण आफ्रिकार रचनाकार होती हासिम सिद्दत हासिम सिद्दत गोटे बहीटी हूँ दि एप्रेंटिस ऑफ महात्मा सेठे से लिखुचंती गांधी जिते दक्षिण आफ्रिकार फेरुचंती से हे सारी महात्मा से आउ नथिले मोहनदास करमचंद गांधी भारत वर्ष तांगु अपेक्षा करथिला जे ता गोटे सुपुत्र को से कोळे नेबा पई गांधी मध्य व्यग्र भारत को केमती पहुंचिबे तेणु दक्षिण आफ्रिकार जो रचनाकार से कहउचंती गौतम बुद्ध हो सारी जो भि भाव जीशु ख्रीष्ट हो सारी जो भि भाव पैगंबर मोहम्मद पैगंबर जन पैगंबर होते धर्मदूत हो सारी ठीक से मोहनदास करमचंद गांधी गोटे लाजकूल पिला 24 वर्ष युवक आफ्रिकार पहुंचा से फेरा बेलू सब लक्षण थी जन महात्मा हवा तेनाली महात्मा गांधी जन वैचारिक आंदोलन गोटे वैचारिक स्फुरण गोटे वैचारिक सूत्रपात तेणु महात्मा गांधी गोटे साधारण मनुष्य गोटे असाधारण मनुष्य हवा तेणु आम समस्त भाग्यवान जो भारत बर्ष जन्म थी भारत बर्ष फादर ऑफ द नेशन जातिर पिता एवं से विचार शक्तिर तो अनन्य विचार आज प्रसंगित रही एवं से विचार सबुदिन से चिरंदन शाश्वत एवं तार आवेदन सर्वकालीन रही तेणु आज मोर वक्तव्य को एठी शेष करी गोटे शब्द रे जोटा से गोटे वाक्य गांधी कहती गांधी कहती गांधी लिखुआ किसी व्यक्ति जमती गोपाल कृष्ण गांधी अन्यतम आज समाज भारतीय समाज में लेखक होंगे प्रोफेसर रामचंद्र गुहा रामचंद्र गुहा गोटे बही लिखिंट जिते गांधी दक्षिण आफ्रिकार फेरी थे जोटा नेलसन मंडेला बहुत समय कहते मोहनदास करमचंद गांधी आई थे गोटे बारिस्टर कि फेरी थे जड़े हीरक भाव तेनाली हीरक जो आवेदन चीर शाश्वत महात्मा गांधी विचार चीर शाश्वत चिरंतन एवं सर्वकालीन तार आवेदन रही दिन पर्यंत मनीष समाज तार राजनीतिक दर्शन तार अर्थनैतिक दर्शन अर्थनैतिक समस्या सहित जड़ित होती दीर्घ्रष्ट हो जन उज्जवल तारका जन उज्जवल व्यक्ति जन उज्जवल विभूति सब समय मानव समाज को गोटे सठिक दिग्दर्शन दौथे से हेले मोहनदास करमचंद गांधी एवं आम समस्त गांधी महात्मा आपण मैंने समस्ते मत कि वक्तव्य देखने सुजोग देखते गोटे 30 मिनिट महात्मा गांधी को बांधि रखा बहुत असंभव तथापि आपण मान अनुरोध रक्षा कर मोर वक्तव्य रखिली मुझे कलाहांडी विश्वविद्यालय समस्त अधिकारी एवं आज इतने उपस्थित थोड़ा समस्त श्रुतिवृंद को मोर धन्यवाद जनाऊँगी आपण मैंने शांति सहित धैर्य सहित मोटी जन व्यक्ति को शुणी आपण मान गोटे आपण मान समस्त निरामय एवं मंगलमय जीवन कामना कर वक्तव्य को ये रखुची धन्यवाद नमस्कार जोहार अति सुंदर चमत्कार चमत्कार भाव रे आपण परिवेशन कले आपण वक्तव्य अनेक कथा जहाँ आम जान आपण वक्तव्य रु जान जड़े साधारण मनीष मोहनदास करमचंद गांधी जो यात्रा गांधी हवापाई जो प्रचेषा तो नुह गांधी हवापाई जो प्रक्रिया से संपर्क आपण आम को कहले अशेष अशेष धन्यवाद राजनीति विज्ञान रणे छात्र हिसाब से आपण महात्मा गांधी को सुंदर भाव विश्लेषण करपणकर वक्तव्य आमर कलाहांडी विश्वविद्यालय छात्र छात्री तथा आमर जो मैंने उपस्थित अच्छा यही सभा समस्त को दिग्दर्शन दबो आपण को अशेष धन्यवाद सर।
गोटे प्रश्न अच्छी मेजर डॉक्टर रामचंद्र मिश्र आज समाज रे जने साधारण मनुष्यता न्याय पाई पारु छी कि समाज रे आज सत्य और अहिंसार स्थान क्योंठी आपण दया करी कहिबे डॉक्टर कुशेट सर आपण प्रश्न टी बहुत प्रासंगिक आज साधारण मनुष्य न्याय पाइबा आज साधारण मनुष्य न्याय पाइबार जो प्रक्रिया टी एते संघर्षमय एते एते दुष्कर गांधी सब लड़ुले गोटे सत्य पाई गोटे न्याय देवाई से गोटे जिनस कहते टेलीस्मैन कथी समाज शेष धाड़ी में बसुवा व्यक्ति न्याय केमती पाइब जीवन जो आदर्श टी आदर्श टी समाज न्याय प्रतिष्ठा करने भारतीय संविधान तार प्रतिफलन होता डॉक्टर आंबेडकर मत कि आप देखते जो भारतीय संविधान साधारण विषय अधिकार कथ उठे एवं भारतीय संविधान ही गोटे एकमात्र संविधान जोटा एत मार्मिक भाव प्रांजल भाव न्याय प्रक्रिया को अधिकार को सब्यास्त कै किसी प्रक्रिय विलंब घरे किसी न्याय मिले ना से अलग विषय कितु सब गोटे जिन मन रहा कथा जो भारतीय जो मुक्ति संग्राम टे होता केवल ब्रिटिश विरुद्ध लड़े कि स्वाधीनता पाइबा ना कि विषय वस्तु थी जमी साधारण मनुष्य न्याय नागरिक संहिता नागरिक उत्तरदायित्व एवं सब सर्वोपरि गोटे सामाजिक चिंतन को नहीं गोटे व्यावहारिक रूप नापी तेनाली चिंतन को नहीं गांधी आरंभ करते तो अहिंसार द्वितीय विषय सत्य और अहिंसा ये दुईटा विषय गांधी बहुत प्रिय जिनस समग्र जीवन ये दुईट विषय को लेकिन व्यावहारिक रूप नहीं समाज में परिवर्तन अहिंसा शब्द टी गोटे व्यापक शब्द अहिंसा शब्द टी आप देखते जिते बड़े महात्मा बुद्ध हूँ परवर्त समय से परिवर्तन करते समाज रे जो अहिंसा शब्द टी एते आज आज से समाज रे पृथ्वी रे जदि किछि संघर्ष चली किछि गुटे गुटे मात्र प्रश्न समग्र मनुष्य समाज को बारंबार घंटुचि मनुष्य समाज को बारंबार आघात करुचि जे आमे हिंसा मुक्त समाज के निर्माण करि परबा कि आम परवर्ती जो पीढ़ी टी अछन्ति तांकु आमे गुटे हिंसा मुक्त समाज उपहार भाव रे देई परबा कि विगत हजारे वर्ष होला मनुष्य समाज से लड़ुची आगामी किसी वर्ष मत लड़ब तो गोटे हिंसा मुक्त समाज न्यायपूर्ण समाज प्रतिष्ठा गांधी आवेदन किसी विलंब हो पारे न्याय प्रक्रिया विलंबित हुए कि सब चिंतन हूँ सारस्वत शस्वत चिरंदन एवं सर्वकालीन तेनाली हताशवाद न मन को न आनी किसी धैर्य रखा पड़ो जो गांधी कहते जे समाज में किसी त्याग करा पड़े गोटे न्यायपूर्ण व्यवस्था गोटे सहिंस समाज करवा किसी त्याग करा पड़े समस्त मनुष्य समाज को आउ किसी त्याग करने अपेक्षा करा पड़ो किसी आउ त्याग करा पड़ो तो मोर गोटे सीधा उत्तर आप प्रश्न रि कि आमको आहरी त्याग करा पड़ो आ उत्तर दायित्व आम पीढ़ी को देले आगामी पीढ़ी तार सुफल पाइब आमको किसी आशावादी हाँ पड़ो अशेष धन्यवाद सर मुशा कर मेजर डॉक्टर रामचंद्र मिश्र तर प्रश्न उत्तर पाई तेरे अति सुंदर भाव आप महात्मा गांधी को आम मान सम्मुख रखिले से कलाहां विश्वविद्यालय आपण पाखे ऋणी वर्तमान समय आसी आमर आज सभार सभापति तथा कलाहांडी विश्वविद्यालय कुलपति प्रोफेसर संजय कुमार शतपथी को आम निवेदन करछु से तांकर अभिभाषण रखिबे सर प्लीज समस्त को प्रथमे धन्यवाद ज्ञापन करुछि मो विचार रे सुनिबा होछि गोटे बहुत कष्ट कार्य आपण माने खूब भल भाव शुणी से धन्यवाद दूची सुजित को मुझे जानवा आज एत भल शुणा ये भितर गोटे शताब्दी परिवर्तन हो गला तो ए भितर एत गुड़े ज्ञान चाष होटा ताको विद्वत्ता पाखरे मु विभोर होउची उड़ाजहाज जेते बेले ऊपर को उठे
पृथ्वी ठारु जेमते दूरे जाए सेमिति ज्ञानर ऊपर स्तर को जड़े जेते उठी उठी करी जाए सेते ऐक्य भाव ता भितरे जाग्रत हुए। पूरा कथाटा को सुजित करो जदि आम चिपुड़ी दबा विशेष करी मु से कथा भाविला बेलकु दास बेनुर को सांगर बीते समय गोपाल गांधी को पाखरे बीते समय सुजित को पाखरे बीते समय एमती अनेक से सब जमी एकाठी ही जाऊँ आउ गोटे कथा मो मन भितर को आसुची सत्य बा सत्य संबंधी ज्ञान ये केवे पुराणा हुए ना तार चिरंतन प्रभाव रही रहिबो आउ रही थिबो ता भितरे आउ गोटे कथा जहाँ जो भितर प्रश्न आसुची सेटा कौन ना गोटे साधारण मनीष से ए ज्ञान जालरे छंदी ही जाऊँची अज्ञान को ज्ञान बोली भावुची आउ अज्ञान को बा अज्ञान रु ज्ञान को चिन्हई दबा पाई जो परंपरा एठी जुगे जुगे अच्छी गुरु को सांगरे बा गुरु परंपरा जो आमर अच्छी सेठू आमे केमिति दूरेई टिके गला भळे लागुची जेते दूरेबा सेते छंदी होउथिबा तबे सत्यर पथ होउची केवल गोटे अंधविश्वास जाग्रत करिबा पई एठी अनेक कथा अनेक बाटो किंतु ए मानसिक द्वंद भितर बाहरी मोह दूर होकरी आमको निजर आपणापण सत्य पाई लड़ी थिबा सत्य को अनुभवी थिबा सत्यर संधान निज को नियोजित करिथिबा से दिगरे गवेषणा करिथिबा आउ गोटे कथार पहुंची थिबा जे दुईटी बिंदु भितरे सबुठारु निकटतम दूरता होची गोटे सरल रेखा किंतु आमे से सरल रेखा को खोजु ना अनेक वक्र रेखा भितरे छंदी ही थाउ जो दिन आमे से सरल रेखा को खोजिबा गोटे समस्या गोटे समाधान भितरे जो छोटिया दूरत्व ताकू खोजिबा ताकू पाइबा को चेष्टा करिबा ताकू भल पाइबा आपणार करिबा से दिन गांधीवाद आमर आहुरी निकटतर हो जीव आमे गोटे सुंदर पृथ्वीर जो संधान करू थाए चाहू थाए गोटे सुंदर पृथ्वी पाए से स्वप्न सार्थक होवार समय भी निकटे आसीब तेणु पुणी थरे किशोर बाबू को विशेष धन्यवाद दौची सुजीत को तो मोर श्रद्धा ज्ञापन करुची आउ जो माने सुनिले आज कथा से माने आउ टिके कहिरे कि भाविबे जहाँ सुजीत कहिले ए खूब कम कम समय भितरे गांधी को विषय कहिबा बहुत कष्टकर व्यापार से केवल किछि बिहन बुणिचंती मात्र आउ विवेकानंदंकर भाषा रे पूर्णिक बढ़िया कथा 1893 रो बयसर कथा मुझे पूर्व थर के गोटे कही ख्रीष्टपूर्व षष्ठ शताब्दी गोटे अनन्य शताब्दी सेमती 1893 गोटे अनन्य वर्ष तेणु यही बिहन को आपण गजा करने को चेष्टा करिबे अन्य को बांटवा को चेष्टा करिबे निजे अनुभव करने को चेष्टा करिबे धन्यवाद धन्यवाद सर आपण प्रचेषा जो ही आज आमे भली
चिंता करिवार समय पाई पारुछु। प्रति शुक्रवार आमे समस्ते एकाठी हे आलोचना करुछु एवं नुआ नुआ कथा आमे सब जानि पारुछु। सेति पई आपनको अशेष धन्यवाद कुलपति महोदय। आमे वर्तमान जोड़ी हेछु दिल्ली सहित, नुआ दिल्ली रु डॉक्टर सुजीत रुशेट सार आमको संभाषण करुछन्ते। यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली रो किछि विज्ञजन आम गहणरे अछन्ते। डॉक्टर सर्वेश्वर प्रधान लिखिछन्ते जे कि यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली रो एक्सलेंट इनिशिएटिव बाय कलाहांडी यूनिवर्सिटी, आई मस्ट एक्सटेंड माय हार्टफेल्ट रिगार्ड्स टू ऑर्गेनाइजिंग टीम फॉर पुटिंग सच एफर्ट्स, इट्स रेयर अपॉर्चुनिटी, थैंक यू। तो माने एमती चैट बॉक्स रे मु देखुथली जे डॉक्टर पुशेट कर जो भाषण ताहा समस्त को अभिभूत करिछि। तेणु आम आज कलाहांडी विश्वविद्यालय आज खूब खुशी खूब खूब उल्लसित। वर्तमान समय आसी धन्यवाद रो पर्व पाई। जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी रु एम ए एम फिल पी एच डी पास करते डॉक्टर सुजीत प्रुसेट सार, से जेएनयू रो आउ जने छात्री जी की आम विश्वविद्यालय रे पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट रो मुख्य अछंती, तांकु मु आमंत्रण जनाइबी, से समस्तंकु धन्यवाद अर्पण करिबा हेबे। सरिता बाक मैडम प्लीज। थैंक यू सर, समस्तंकु मोर प्रणाम। इट्स माय प्रिविलेज टू डिलीवर द वोट ऑफ थैंक्स ऑन बिहाफ ऑफ कलाहांडी यूनिवर्सिटी इन दिस ऑगस्ट गैदरिंग ऑफ 27th मोटिवेशनल लेक्चर सीरीज ऑफ उत्तिष्ठत on Ananya Gandhi Vichar. At the outset, my sincere thanks and deep sense of gratitude goes to our invited speaker, today's guest, Sri Sujit Prusad Sir from New Delhi, for presenting his deep insights and constructive arguments, critical thoughts on Gandhian ideology. It was really a thought-provoking and highly motivational session, sir. Thank you so much. Sir, in a very short span of time, it was a great articulation of contemporary relevance of Gandhism from various perspectives, like gender equality, sustainable development, Gandhi's economic orientation, and many more. Sir, you also highlighted on idea of Amartya Sen, theory of capability approach on maintaining equity in society, theory of justice by Charles Taylor, John Rawls. Sir, also you constructively justified a Gandhian legacy from Weberian theory of bureaucracy and authority, that is charismatic authority of Gandhi. Thank you so much, sir, for accepting our invitation and gracing the occasion with your gracious presence. Kalahandi University will remain indebted to you, sir. Thank you so much. And sir, today I'm thinking that my most of the students, they are not present here. And on behalf of Kalahandi University and being head department of political science, sir, I would like to invite you for next webinar on Gandhism. So my student will be privileged to listen to you, sir. So it's a invitation from my side, and definitely I will request our honorable vice chancellor, sir, to invite you. Thank you so much, sir. It was a nice session, really. I extend my deep sense of gratitude to Sri Kishore Meher, sir, Dungripali, our invited guest, for his wonderful guest introduction and welcome address. Sir, you highlighted on Gandhi's Ram Manohar Lohia's perspective of socialism and your valuable thoughts with us. So thank you so much, sir. Also, I take this opportunity to thank our Honorable Vice Chancellor, sir, Professor Satpathy, sir, for his great initiative to hold motivational series on Uttishtara on every Friday. Thank you, sir. Because of you, we are able to listen such kind of great mind. Thank you, sir. I express my immense gratitude to our esteemed register, Sri Pitambar Bhoi, sir, for his cooperation and support to organize this kind of program. My deep sense of gratitude goes to convener of this program, Professor Captain Dr. Joydeep Sahu, sir,
deputy registrar cum head department of English for his exceptional leadership, immense potential to make this program successful, and his smooth moderation for this session. Also, I would like to thank Miss Lipsa Maharana, a great singer of Odisha, to cooperate us every time and for presenting the beautiful song on this occasion. My deep sense of gratitude and a hearty vote of thanks goes to all distinguished faculties, my colleagues, all eminent personalities, academicians, esteemed faculty from various domains across the state and abroad as well, all participants for their sincere participation and patience and their constructive feedback. At the last but not least, my special thanks goes to Mr. Vishnu Chaudhary, our technical assistant of Kalahandi University, for his sincere cooperation and patience. Thank you all. Thank you, sir. Now it's over to you. Dhanyabad, Sarita Bagh, madam. Bahut sundar bhavare apan dhanyabad arpan kale samastunku. Chat box re anurodh karchanti Davis Saha. एवं डॉक्टर प्रशांत कुमार दास ए ग्रुप रे तांको रखिबा पई आज्ञा आपण मानको आमे स्वागत जणौछु मु आपणको आज ऐड करबी एवं आपण माने आमरे उत्तिष्ठत कार्यक्रम रे शामिल हेले आमे बहुत खुशी होबु आज मोर सौभाग्य जे मोर दुई जण गुरु अछंती एठी श्रीयुक्त टेकचंद दुहान सर जे जणे वक्ता एवं श्रीयुक्त एवं डॉक्टर नरेंद्र प्रधान सुंदरगढ़ महिला महाविद्यालय उपस्थित अच्छा तेणु मुझे धन्यवाद जनइबी जे आम कलाहांडी विश्वविद्यालय ये उत्तिष्ठत कार्यक्रम को आसी निवेदन करी एमती अन्य कार्यक्रम को मध्य प्रति शुक्रवार जोड़ी हे तेणु समस्त को धन्यवाद मु आमंत्रण जनइबी लिप्सा महारण को शांति पाठ पाई ओ सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःख वाग् भवेत् ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः धन्यवाद लिप्सा महाराणा वर्तमान मु अनुरोध करिबि मोर कुलपति महोदयंकु एई सभा को सांग करिबा पई कथा तो ये सर कि चिंतार शेष ना से अशेष अनंत तेणु आज ये सर धन्यवाद सर आज एति पुणी आसंदा शुक्रवार समस्ते भेट हवा एवं पुणी आलोचना करिबा समस्त को प्रणाम एवं अशेष धन्यवाद नमस्कार।